इस काम में एक छोटी सी गलती इंसान की जिंदगी ले सकती है। देखो, इसे कहते हैं हेलीकॉप्टर ब्लेड ट्रैकिंग और इसका काम होता है रोटर ब्लेड्स का रोटेशन एंगल चेक करना। सबसे पहले हर ब्लेड के किनारे पर अलग अलग रंग लगाया जाता है, फिर हेलीकॉप्टर को हाई स्पीड पर घुमाया जाता है एक स्पेशल ट्रेनिंग पोल के पास। जब ब्लेड्स घूमते हैं तो वो उस पोल पर रंग छोड़ते हैं। अगर सब निशान एक दूसरे के पास हो तो ब्लेड सही अलाइन है, लेकिन अगर निशान दूर दूर हो तो इसका मतलब है ब्लेड्स के एंगल में गड़बड़ी है। और यही गड़बड़ी उड़ान के दौरान भयानक वाइब्रेशन पैदा कर सकती है, जो हेलीकॉप्टर को क्रैश भी करवा सकती है।